Hello everyone, very good afternoon. Welcome to Unacademy as well as this platform on the YouTube. So welcome by Tanvi Pahuja. This is your educator, special class educator on the platform. Tanvi Pahuja, and we will be starting the session jahan previous year questions ko discuss kar rahe hain, right? We have completed ancient history, medieval history. Right now the content is to deal the question from the modern Indian history. Okay, to the students who have joined here, just let me know in the live chat option, am I audible and video is clear to everyone? Just let me know here. So if we will be proceeding here, right? Just a message, you can tell me that yes, everything is okay. तो प्रीवियस ये क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से. कई सारे कर चुके हैं, 2016 से 20 तक के कुछ क्वेश्चन बचे हैं जो हम आज के सेशन में कंप्लीट कर देंगे. वाइल अवेलिंग टू द क्लासेस ऑफ माइंड यू कैन यूज तन्वी पी लाइव एज एन इनविटेशन कोड. ओके, तो अबाउट द प्रोफाइल ऑफ माय सेशंस ऑन द प्लेटफॉर्म यू कैन गेट लिंक फ्रॉम द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. चलिए अब आते हैं कुछ ऑफर्स की तरफ जो अनअकैडमी आपको पेश कर रहा है. राइट टाइम टू स्टार्ट योर प्रिपरेशन, दैट इज जुलाई, एज यू कैन टारगेट फॉर वन ईयर प्रिपरेशन. तो 22nd टू 28th जुलाई तक अनअकैडमी इज ऑफरिंग यू मेनी थिंग्स, जैसे कि एक्सटेंशन टिल मेंस, एडिशनल 10% ऑफ रहेगा कॉम्बो पैकेजेस पर. उसके साथ साथ टेस्ट सीरीज है, अनअकैडमी के नोट्स, सीएससी एजॉन कॉम्बोस, टेस्ट सीरीज विल बी अप्लाइड टू यू. प्राइसेस विल बी इंक्रीज्ड फ्रॉम 1st ऑफ ऑगस्ट ऑनवर्ड एंड दैट इज वेरी श्योर. So in case to avail this offer, you just avail it as soon as possible. Tanvi P Live should be the referral code you should use. And change in prices, you can see here. यहाँ पर 1st of August से price change हो रहे हैं. इन सभी का total worth 2.1 lakh है. But if you are taking this within this limited period, it will be 57.5k to you. Subscribe now using referral code Tanvi P Live. Moving further, we have one subscription to crack it all offer. What is this offer? देखिए यहाँ पर 25% discount मिल रहा है आपको. ऑप्शनल के साथ 10% यू आर हैविंग विद रेफरल कोड. रेफरल कोड आप लोग यूज करेंगे तन्वी पी लाइव. इसके साथ साथ अनअकैडमी विद इन दिस वीक इज ऑफरिंग यू एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट ऑन प्लस जीएस ऑप्शनल कॉम्बोस ओनली. प्लस के जीएस का ऑप्शनल आइकॉनिक नहीं है, बात को ध्यान रखना है. फ्री ऑप्शनल टेस्ट सीरीज रहेगी, प्लस मेन्स टेस्ट सीरीज रहेगी. इसमें साथ साथ प्राइजेस की डिटेल आपको टेबल में दी है. सब्सक्राइब नाउ यूजिंग रेफरल कोड तन्वी पी लाइव. Very good afternoon Ankit, very good afternoon and welcome to the session. Most comprehensive test series जिसमें 21 tests होने वाले हैं. All these are curated, created and analyzed by top educators and the charge 15,000 है. But they are provided to you for free, right? तो इसको भी आप ले सकते हैं. CSE Azure is being provided in case you are taking 2 year subscription and are not satisfied with your result. Then you will be given one year का extension to your plans. That will be free of cost. Tanvi P Live use करें while availing to the offers while subscribing the same. And the information about most important comprehensive UPSC test series is here. यहाँ पर 80 tests होने वाले हैं. 50 prelims tests रहेंगे, 30 mains tests रहेंगे. इनका charge 30,000 है, but will be provided to you for free in case you are taking it 1 year subscription more than that. ये सभी test top educators ने बनाए हैं. They will analyzing it as per the UPSC exam pattern here. Okay, तो ये सारी information थी आप लोगों की offer से related. Now coming to the very first question of the day that we have to discuss here, right? I want that सभी लोग यहाँ, जितने भी लोग present हैं, सभी correct answer बता के इस class को थोड़ा interactive बनाने की कोशिश करें. पहला question, what was the main reason for the split in the Indian National Congress at Surat in 1907? Most appropriate reason बताइएगा. A, introduction of communalism into Indian politics by Lord Minto. B, extremist lack of faith in the capacity of masses to negotiate with British government. C, foundation of Muslim League. D, Aurobindo Ghosh inability to be elected as a president of Indian National Congress. So just let me know in the live chat option what will be the very correct option for this question. That is the reason for the split of Indian National Congress at Surat in 1907. ओके, सूरत स्प्लिट से रिलेटेड क्वेश्चन है. देखते हैं किसको सही आंसर आता है. ओके, तो एज यूजुअल अंकित का सबसे पहले यहां पर आंसर आ चुका है. फर्स्ट का बी बता रहे हैं, हर्ष भी बी बता रहे हैं. ओके, लेट अस चेक इट. शहादुल इज टेलिंग बी, आयुष इज टेलिंग बी. ओके, लेट मी चेक द आंसर एंड देन वी विल बी डिस्कसिंग इट. यस, वेरी मच करेक्ट. देखिए बी ऑप्शन आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट था.
यहाँ पर सूरत के स्प्लिट का एक करेक्ट रीजन पूछा जा रहा था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, हालांकि कई सारे रीजन से, देयर वर मेनी रीजंस रिलेटेड टू दिस स्प्लिट, एक सिंगल रीजन नहीं था, पर इन सभी में आप देखेंगे तो मोस्ट अप्रोप्रिएट इंट्रोडक्शन ऑफ कम्युनलिज्म इनटू पॉलिटिक्स बाय लॉर्ड मिंटो। जायज सी बात थी कि लॉर्ड मिंटो ने कम्युनलिज्म को एक आर्ट बनाने की कोशिश करी थी, किसके अंतर्गत, पॉलिटिक्स के अंतर्गत, बिल्कुल। लेकिन ये कॉलर नहीं था कि इंडियन नेशनल कांग्रेस में स्प्लिट हुआ, क्योंकि इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो स्प्लिट था ये कभी भी कम्युनलिज्म की वजह से नहीं हुआ, यानी कि अलग अलग कम्युनिटी की वजह से नहीं हुआ, बल्कि अलग अलग आइडियोलॉजी की वजह से हुआ है। पहला स्टेटमेंट हो जाता है गलत। सेकेंड स्टेटमेंट कहता है कि एक्सट्रीमिस्ट वर लेकिंग द फेथ इन द कैपेसिटी ऑफ मॉडरेट्स। अब ये एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स कौन है, देखिए, दे आर द पार्ट ऑफ नेशनलिस्ट लीडर्स, दे वर द पार्ट ऑफ नेशनलिस्ट लीडर्स एंड दे वर डिफरेंशिएटिंग मियरली ड्यू टू देयर आइडियोलॉजीज, राइट। जैसे मॉडरेट्स का मतलब होता है नरम दलीय, ये बॉयकॉट और स्वदेशी पे स्ट्रेस करते थे, तो वहीं एक्सट्रीमिस्ट जो थे दे वर लेटिंग देयर स्ट्रेस ऑन पैसिव रेजिस्टेंस, यही डिफरेंस था, राइट। पहले जो नेशनलिज्म है दैट वाज पॉपुलराइज्ड बाय मॉडरेट्स, ज्यादातर मात्रा में मॉडरेट्स उसको लीडरशिप प्रोवाइड करते थे, लेकिन ऐसा देखा गया कि 1933 में, 1903 में कर्जन ने डिक्लेयर किया कि हम बंगाल का पार्टीशन करने वाले हैं, राइट। कर्जन डिक्लेयर करते हैं आई विल बी पार्टीशनिंग बंगाल। उसके बाद मॉडरेट्स की लीडरशिप के द्वारा एक स्वदेशी मूवमेंट की शुरुआत भी की गई। हालांकि एक्सट्रीमिस्ट ये आर्ग्यू कहते हैं कि वी आर नॉट सेटिस्फाइड विद योर वेज, विद योर मीन्स टू फाइट अगेंस्ट द ब्रिटिश गवर्नमेंट, या डिमांड अगेंस्ट द ब्रिटिश गवर्नमेंट, हेंस ड्यू टू दिस लैक ऑफ कैपेसिटी, ड्यू टू द लैक ऑफ अफेक्शन बिटवीन देम, देयर वाज अ स्प्लिट फाउंड इन इंडियन नेशनल कांग्रेस। टॉकिंग अबाउट द मुस्लिम लीग दैट फॉर्मड इन 1906, यस दैट वाज फॉर्म, बट इट डज नॉट अफेक्टेड द फॉर्मेशन ऑफ या स्प्लिट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस। एंड औरोबिंदो घोष की इनएबिलिटी भी इसका सही कारण नहीं था, इट वाज बी एस करें। कांग्रेस का स्प्लिट 1907 के इंडियन नेशनल कांग्रेस के सेशन में हुआ, जो कि सूरत में ऑर्गेनाइज किया गया था। मॉडरेट जो है वर अपोज टू द यूज ऑफ बॉयकॉट। एक्सट्रीमिस्ट के द्वारा कहा गया कि मॉडरेट जो सिर्फ और सिर्फ बॉयकॉट पे स्ट्रेस करते हैं, लेट अस स्ट्रेस ऑन द पैसिव रेजिस्टेंस टू। ये इसकी वजह से होते हैं आइडियोलॉजिकल डिफरेंस, और भी कई कारण थे जैसे कि लीडरशिप, राइट। मॉडरेट्स की लीडरशिप चलती आ रही थी इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंतर्गत, द प्रेसिडेंट, राइट। इंडियन नेशनल कांग्रेस में हमेशा एक प्रेसिडेंट चुना जाता था। मॉडरेट्स के साथ साथ अब एक्सट्रीमिस्ट भी क्लेम करने लगे कि हमें भी प्रेसिडेंट बनाया जाए, तो उनकी वो डिमांड्स फुलफिल नहीं हो पा रही थी, आइडियोलॉजिकल डिफरेंस बढ़ते जा रहे थे, जिसके कारण एक स्प्लिट हमें देखने को मिलता है। स्प्लिट का कारण ये देखने को मिला कि एक्सट्रीमिस्ट कहते हैं कि आप प्रेसिडेंट बन रहे हैं, ओके, आप लीडरशिप बन रहे हैं लोग के, लेकिन वी आर नॉट हैप्पी विद योर सक्सेस, क्योंकि आपके इतने रोकने के बाद भी लॉर्ड कर्जन के द्वारा फॉर्मल डिक्लेरेशन हो गया और बंगाल का डिविजन हो गया। सो दिस इज द डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस क्वेश्चन, होप दिस मे बी क्लियर टू एवरीवन। आगे बढ़ते हैं सेकेंड क्वेश्चन के साथ। द प्लान ऑफ सर स्टेफोर्ड क्रिप्स एनवीसेज दैट आफ्टर द सेकेंड वर्ल्ड वॉर, बताइए स्टेफोर्ड क्रिप्स का जो प्लान था उसने क्या एनवीसेज करा था। ऑप्शन ए, इंडिया शुड बी ग्रांटेड कंप्लीट इंडिपेंडेंस। बी, इंडिया शुड बी पार्टीशन इन टू टू बिफोर ग्रांटिंग इंडिपेंडेंस। सी, इंडिया शुड बी मेड अ रिपब्लिक विद द कंडीशन दैट शी शुड ज्वाइन द कॉमनवेल्थ, या फिर डी, इंडिया शुड बी गिवन डोमिनियन स्टेटस। ओके, लेट अस चेक हु इज गिविंग द करेक्ट ऑप्शन विद दिस क्वेश्चन। स्टेफोर्ड क्रिप्स के बारे में यहाँ पर पूछा गया है, जिन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद अपने एक प्लान को प्रेजेंट किया था। ओके, दो आंसर आ चुके हैं मुझे, टेलिंग डी एज करेक्ट ऑप्शन हियर। ओके, इट इज हर्ष एंड अंकित। चलिए डिस्कस कर लेते हैं, एज नो मोर आंसर्स आर कमिंग हियर, दिस इज डी एज करेक्ट, ठीक है। शहादुल ने भी डी ऑप्शन मार्क किया है, बिल्कुल डी ऑप्शन करेक्ट था। देखिए, जब भी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं सर स्टेफोर्ड क्रिप्स की, तो क्रिप्स प्रपोजल आप लोगों ने सुना होगा, राइट। यू माइट हैव हर्ड अबाउट क्रिप्स प्रपोजल, जो कि 1942 में ऑगस्ट टॉफर के बाद पेश किया जाता है। 1940 में आया ऑगस्ट टॉफर, नॉट एक्सेप्टेड। 1942 में आता है क्रिप्स प्रपोजल, हाउएवर नॉट एक्सेप्टेड, पर उसके प्रोविजंस देखते हैं क्या उसने एनवीसेज करा। देखिए, ये जो कंडीशन थी 1940 1942 की, राइट, दिस वाज द कंडीशन व्हेन सेकेंड वर्ल्ड वॉर वाज गोइंग ऑन। क्या चल रहा था? सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था।
अब ब्रिटिश गवर्नमेंट वॉन्ट कि इंडियन ट्रूप्स शुड पार्टिसिपेट इन द सेकेंड वर्ल्ड वॉर. However, the Indian leaders were denying the same. They were not accepting this offer of British government. Hence, they were bringing some proposal to end this constitutional deadlock. और उसी कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक के अंतर्गत सर स्टेफोर्ड क्रिप्स अपने प्रपोजल को भारत में पेश करते हैं. अब आपके सामने ऑप्शन था ए दैट इंडिया शुड बी ग्रांटेड कंप्लीट इंडिपेंडेंस. देखिए जब भी कंप्लीट इंडिपेंडेंस की बात आती है राइट, जब भी कंप्लीट इंडिपेंडेंस की बात आती है यू शुड रिमेंबर वन पॉइंट इन योर माइंड. व्हाट इज दैट कि सिर्फ और सिर्फ माउंटबेटन प्लान ने ही इंडिपेंडेंस की बात करी थी राइट. सिर्फ और सिर्फ माउंटबेटन के प्लान ही इंडिपेंडेंस की बात करते हैं, उसके अलावा किसी ने नहीं करी. टॉकिंग अबाउट पार्टीशन, पार्टीशन की बात भी माउंटबेटन का प्लान ही करेगा, अदर देन दैट नन विल बी डन. तो इंडिया शुड बी मेड अ रिपब्लिक ऐसा कुछ भी नहीं कहा गया. रेदर इन्होंने कहा कि एक बार वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाए, वंस दिस वर्ल्ड वॉर एंड्स वी विल बी प्रोवाइडिंग यू डोमिनियन स्टेटस. डोमिनियन स्टेटस का मतलब होता है यहाँ पर सेल्फ गवर्नेंस. सिर्फ गवर्नमेंट आपकी होने वाली है. ऑल द मेंबर्स इन दिस गवर्नमेंट विल बी इंडियंस बट देयर विल बी एन अथॉरिटी ओवर इट दैट विल बी ब्रिटिश. ये होता है डोमिनियन स्टेटस. दैट मींस ये कहीं भी तरीके से कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं है. अब जैसे ही क्रिप्स प्रपोजल भारत में पेश किया जाता है इट वाज नाइदर एक्सेप्टेड बाय मुस्लिम लीग नॉर बाय द इंडियन नेशनल कांग्रेस लीडर्स. रीजन बिहाइंड कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर्स कहते हैं कि आप जिस प्रपोजल को लाए हैं इट इज डेड एज डोर नेल. ये तो क्या है, ये तो डेड है डोर नेल की तरह. Right? So hope the second question is also clear to everyone. Cripps proposal 1942 में आया है to end this constitutional deadlock. इसके response में वो चाहते थे कि हम world war का हिस्सा बने. However, this did not fulfilled. Okay, so now we will be moving towards the next question of the day. Just a minute. चल, अगले question को discuss करेंगे. Question number third here. With reference to Indian freedom struggle, consider the following events. You need to consider the following events. जिसमें पहला है mutiny in Royal Indian Navy. Second है Quit India Movement launch. Third है Second Round Table Conference. What is the correct chronological series of sequence of above movements? A that is 1 2 3, B 2 1 3 as correct, C 3 2 1 as correct, या फिर D that is 3 1 2 as correct. Okay, तो अंकित आनंद का question बिल्कुल आ चुका है answer. Let everyone just mark it correct. Okay, हर्ष ने भी यहाँ पर C बताया है. Everyone just participate and make it quite interactive. ओके, सो लेट अस चेक दिस क्वेश्चन. ठीक है, बिल्कुल आंसर चेक करते हैं. सी एस करेक्ट, सभी लोगों ने यहाँ पर सी बताया है. टॉकिंग अबाउट द सीक्वेंस ऑफ द इवेंट्स, देखिए क्वेश्चन जो है यूपीएससी में डिमांड यही रहती है कि मेनी अ टाइम्स इट हैज बीन सीन दैट द क्वेश्चन कम्स इन सीक्वेंस राइट. आप लोगों को इवेंट्स के ईयर्स बिल्कुल थोड़े से ध्यान में रखने होंगे, कनेक्टिंग द सेम सो दैट सीक्वेंस विल बी रिमेम्बर्ड टू यू. Now coming towards the point, mutiny in Royal Indian Navy 1945 के लगभग हुई थी. Quit India Movement 1942 में इसकी शुरुआत हुई. Round Table Conference 1931 में होती है. अब ये तो मुझे याद है, लेकिन आप लोग कैसे इसको कनेक्ट कर पाएंगे? Let us have a look. Answer इसका C correct था. That is 3 to 1 correctly arranged here. देखिए Royal Indian Navy किससे जुड़ी है, Quit India Movement कैसे जुड़ा है, या फिर Second Round Table Conference की शुरुआत कैसे होती है, हम इसको थोड़ा सा कनेक्ट करते हुए चलते हैं. टॉकिंग अबाउट सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, क्योंकि इसका आंसर सी करेक्ट था. सबसे पहले सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बारे में थोड़ा सा ध्यान में सोचें. देखिए जब सिविल डिसोबीडियंस इरविन यहाँ पर वाइसरॉय थे तो वो चाहते थे कि सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को रोक दिया जाए बिकॉज देयर वाज मासेस कमिंग आउट ऑफ देयर हाउसेस इन द स्ट्रीट्स जस्ट टू डिसबैंड द ब्रिटिश गवर्नमेंट. पूरा पूरा सोच लिया गया था कि अब ब्रिटिश गवर्नमेंट का अंत करना है और इसी के रिस्पेक्ट में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चालू हुआ.
अब गवर्नमेंट वॉज अवेयर दैट कि विदाउट द विशेस ऑफ द पीपल वी कुड नॉट रूल द कंट्री, एंड हेंस दे डिसाइडेड कि इनको कहीं ना कहीं से इल्यूजन करते हैं हम, राइट? इनको इल्यूजन करते हैं, इनकी जो मासेस का ये जो सपोर्ट आ रहा है इसको रोकने की कोशिश करा, इरविन ने गांधी जी के साथ बात करी, डायलॉग हुआ उनके बीच में, और फाइनली ये डिसाइड किया जाता है कि ठीक है सिविल डिसोबिडियंस मूवमेंट को रोक देंगे और वी विल बी स्टार्टिंग राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस। सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लिया था ओनली एंड ओनली इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पहली बार। वो एक पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी जिसमें गांधी जी पार्टिसिपेट करते हैं। 3 राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है पर सिर्फ और सिर्फ इसके भागीदार सिर्फ सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में बने। ओके, तो ये कब का इवेंट है? दिस इज द इवेंट ऑफ 1931, दिसंबर में शुरू होता है, फरवरी में अंत हो जाएगा, आगे वापस सिविल डिसोबिडियंस मूवमेंट की शुरुआत की जाएगी। ओके, टॉकिंग अबाउट क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन, देखिए ये अगस्त 1942 से जुड़ा है, याद रखिएगा 1942 का इवेंट है काफी बड़ा। 1857 के बाद कोई अगर बहुत बड़ा रिवॉल्ट सामने नजर आया था इट वॉज क्विट इंडिया मूवमेंट। एंड टॉकिंग अबाउट दिस इंडियन नेवी, रॉयल इंडियन नेवी की म्यूटिनी होती है, देखिए जब इंडियन नेशनल आर्मी, राइट, जब इंडियन नेशनल आर्मी के लोगों को पब्लिकली ट्राई करने की बात गवर्नमेंट ने कर दी, उसी समय पर ये म्यूटिनी भी हुई थी। हम बात करें 1946 की, कमीशन ऑफिशियल है नेवी, राइट, जिसका नाम था रेटिंग्स, सर्विंग इन रॉयल इंडियन नेवी, दे म्यूटिनीड अगेन द ब्रिटिश ऑफिशियल बिकॉज दे वर नॉट इवन गेटिंग द इक्वल पे, द इक्वल रिस्पेक्ट, द इक्वल रिस्पॉन्स बाय द ऑफिसर्स, और इसी के रिस्पेक्ट में ये म्यूटिनी करते हैं और सपोर्ट करते हैं इंडियन नेशनल आर्मी के इज देयर ट्रायल। सो दिस वॉज द सीक्वेंस ऑफ दिस क्वेश्चन करेक्टली अरेंज। होप दिस मे बी क्लियर टू एवरी वन। मूविंग टूवर्ड्स द फोर्थ क्वेश्चन, आई वॉन्ट एवरी वन टू पार्टिसिपेट and answer correct as possible. The object of Butler Committee of 1927 was to A. Define the jurisdiction of the central and provincial government. B. Define the powers of the Secretary of the State for India. C. Impose censorship on national press. Or D. To improve the relationship between the government of India as well as the Indian states here. Okay, so answer aana shuru ho chuke hain. Let us see others what are the answers that are providing here. Fourth question of the day, similarly this practice is organized daily at 2 p.m. We are discussing this question, Monday to Friday organized hote hain ye. Okay, Ankit Anand ne yahan par fourth ka D bataya hai, is there anyone with other answers? ओके, नो सी, संदीप सी नहीं है इसका क्वेश्चन, बिल्कुल सी नहीं है, इट इज डी एज करेक्ट। बटलर कमेटी डी से जुड़ी है, देखते हैं बटलर कमेटी क्या थी। देखिए बटलर कमेटी 1927 में बनी, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, इसका डिस्कशन करेंगे। बटलर कमेटी बनती है 1927 में, इसके चेयरमैन होते थे सर हारकॉट बटलर, याद रखिएगा सर हारकॉट बटलर वॉज द चेयरमैन ऑफ द सेम। अब क्या कारण था इस कमिटी को फॉर्म करने का? देखिए, they wanted to investigate and clarify the relationship between paramount power of British Raj as well as the rulers of princely states in India. What we have seen the condition of India 1858 के बाद अगर आप भारत की सिचुएशन देखेंगे तो ये दो हिस्सों में बट गई थी, एक थे princely states, राइट, और जो दूसरे थे दैट वाज ब्रिटिश प्रोविंस। हालांकि अगर आप प्रिंसली स्टेट्स की बात करें तो दे वर नाइदर इंडिपेंडेंट, ये इंडिपेंडेंट नहीं थे, दे कम्स अंडर द ब्रिटिश पार्लियामेंट एज वेल, द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ब्रिटिश एज वेल, बस हाँ थोड़े से नाम के रूलर हुआ करते थे। तो जो प्रिंसली स्टेट और ब्रिटिश प्रोविंस या ब्रिटिश राज के बीच में एक रिलेशनशिप बिल्डअप करना था, इन पैरामाउंट पावर के साथ रिलेशनशिप बिल्डअप करना था, इसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए एक कमिटी बनाई जाती है अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ सर हारकॉट बटलर 1927 में, इसको याद रखिएगा, क्वेश्चन बन चुका है तो हेंस इट इज इम्पॉर्टेंट टू बी रिमेम्बर्ड। इस तरीके से आप और भी कमिटीज याद करिएगा, दैट विल बी हेल्पिंग यू आउट। Moving towards the fifth question of the day, you need to consider the following pairs. यहाँ पर कुछ pairs दिए हैं, आप लोगों को consider करने हैं। पहला है राधा कांता देव, first president of British Indian Association, क्या ये बात सही है? Second आते हैं गजुलू लक्ष्मी नरासु चेट्टी, founder of Madras Mahajan Sabha, and the third is Surendranath Banerjee, founder of Indian Association. Which of the following pairs is or are correctly matched? Options are A, D as one only as correct, B, one in three as correct, C,
2 and 3 as correct. Yafidi, yeah, that is 1, 2, 3 all are correct here. Let us wait for the correct option here. Okay, so Rishabh ka answer aaya hai C as correct, that is 2 and 3. Okay, let us check it. Harsh is saying B as correct. Yahan par Shivi is saying B as correct. Okay, yes, B was the very correct option for this. B bilkul correct answer tha iska. Yani ki 1 aur 3 bilkul correctly matched hai. However, 2nd was not correctly matched. Kya karan hai? Let us have a look at that. Introduce kiya gaya. 1820 की बात कर रहे हैं तो लॉर्ड हेस्टिंग्स गवर्नर जनरल हुआ करते थे. एडवाइस मानते हैं अलेक्जेंडर रीड और थॉमस मुनरो की और साउथ इंडिया में राइट इन द रीजन ऑफ साउथ इंडिया पर्टिकुलरली फ्रॉम द रीजन ऑफ मद्रास. मद्रास के रीजन में अगर आप देखेंगे तो इन दिस मद्रास रीजन द रियोट वाली सिस्टम गॉट पॉपुलराइज. रियोट वाली सिस्टम जो है वो पॉपुलराइज होने लगता है. होप दिस क्वेश्चन मे बी क्लियर टू एवरी वन. आई एम जस्ट रिपीटिंग दैट इन केस देर वॉज सम नेटवर्क प्रॉब्लम इशूज हियर. जस्ट रिपीटिंग इट वंस. क्वेश्चन था विच अमंग द फॉलोइंग वर एसोसिएटेड विद द इंट्रोडक्शन ऑफ रियोट वाली सिस्टम इन इंडिया ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल. तीन नाम आप लोगों के सामने हैं, कॉर्नवालिस, अलेक्जेंडर रीड, थॉमस मुनरो आल्सो, राइट. देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस का कोई लेना देना नहीं था यहाँ पर रियोट वाली सिस्टम से रिलेटेड. हालांकि उन्होंने एक ऐसा सिस्टम ओरिजिनेट किया था जिसमें जमींदार, राइट, जमींदार वर द ऑनर ऑफ लैंड से आप परमानेंट सेटलमेंट कहते हैं. यू कॉल इट परमानेंट सेटलमेंट फॉर लैंड रिवेन्यू. रेयोट वाली सिस्टम को इंट्रोड्यूस करने वाले व्यक्ति अलेक्जेंडर रीड और थॉमस मुनरो थे. तो दीज टू वाज प्रेजेंट इन द टाइम्स ऑफ लॉर्ड हेस्टिंग्स. 1820s. वी आर मूविंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन. हाउएवर आई कैन सी द स्टूडेंट्स वेंट ड्यू टू सम टेक्निकल इश्यूज हियर. रेनी सीजन चल रहा है, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स आती रहती हैं. मूविंग टुवर्ड द 7th क्वेश्चन. हूएवर आर इन द क्लास यू कैन जस्ट आंसर द सेम क्वेश्चन. 7th है द स्टेपल कमोडिटीज ऑफ एक्सपोर्ट बाय द ईस्ट इंडिया कंपनी From Bengal in the middle of the 18th century were, right? आप लोगों को बताना है कि क्या स्टेपल कमोडिटीज थी जो ईस्ट इंडिया कंपनी कहाँ से एक्सपोर्ट करती थी, बंगाल के रीजन से करती थी. ए दैट इज रॉ कॉटन, ऑयल सीड एंड ओपियम. बी शुगर, सॉल्ट, जिंक एंड लेड. सी इट इज कॉपर, सिल्वर, गोल्ड, स्पाइसेस एंड टी. या फिर डी इट इज कॉटन, सिल्क, सॉल्ट, पिटर एज वेल एज ओपियम. जस्ट लेट मी नो इन द लाइव चैट ऑप्शन व्हाट इज द करेक्ट ऑप्शन, फिर हम डिस्कस तो इसको करेंगे ही. ओके तो आंसर्स यहाँ पर आ रहे हैं. लेट अस चेक द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस. दिस इज डी एज करेक्ट. यस, देखिए हम थोड़ी सी बात करते हैं बंगाल के रीजन की कि ट्रेड में सबसे पहले आप बंगाल का नाम और दिस रीजन ऑफ बंगाल, राइट. अगर आप बंगाल के रीजन की पर्टिकुलरली बात करेंगे ड्यूरिंग द टाइम ऑफ ब्रिटिश इंडिया केम टू इंडिया, राइट, वॉज सेटलिंग द ट्रेड इंटरेस्ट विद इन इंडिया. हम बात कर रहे हैं 17th-18th सेंचुरी की, जब वो अपने ट्रेड को एस्टैब्लिश करने में पूरी कोशिश कर रहे थे तब उनकी नजर पड़ती है बंगाल के रीजन पे. क्या कारण था बंगाल के रीजन की नजर पड़ने पे? देखिए बंगाल एट दैट टाइम इंक्लूड्स बांग्लादेश. उस समय का जो बंगाल था अल्टपिटर में, राइट. जब हम एनालाइज करते हैं ट्रेंड को तो इट हैज बीन सीन दैट कि ईस्ट इंडिया कंपनी का 60% ट्रेड कहाँ से आता है? बंगाल के रीजन से आता है, राइट. इसीलिए बंगाल के रीजन का ट्रेड इन टर्म्स ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनी इज क्वाइट इंपॉर्टेंट एंड वी नीड टू जस्ट रिमेंबर द सेम. तो व्हाट आर द मटेरियल्स दैट हैज बीन टेकन फ्रॉम बंगाल रीजन? इट वॉज कॉटन, सिल्क, सॉल्ट, पिटर एज वेल एज ओपियम, राइट. ये स्टेपल कमोडिटीज होते हैं दैट हैज बीन इंपोर्ट फ्रॉम दिस रीजन इन द 18th सेंचुरी. ओके, सो होप दिस क्वेश्चंस मे बी क्लियर टू एवरीवन. वी ऑर्गेनाइज दिस सेशन 2 PM से 2:30 का हमारा सेशन होता है आधे घंटे में. जितने क्वेश्चंस बनते हैं वी डिस्कस द सेम. ऑलमोस्ट 7 से 8 क्वेश्चंस डेली डिस्कस किए जाते हैं. हालांकि ये सेशन मंडे टू फ्राइडे ऑर्गेनाइज. मी टेल यू कि दिस इज योर एजुकेटर तन्वी पाहुजा फ्रॉम द प्लेटफॉर्म ऑफ अनअकैडमी.
right? You can follow me over there. You can go to the profile that is provided in the description box, link to it. You can enroll box, link to it. You can enroll my sessions and can also join where I am teaching. Their quality sessions are going on, right? We are dealing NCRT through MCQs. Along with that, I particularly take class of Indian art and culture also. So you can join me over there. Thank you for making the class quite interactive and just facing the technical issues also you were there. So we will be meeting in the next class on the Monday. An Academy Combat Scholarship Test is going to organize on Sunday. That is 25th, okay? I would suggest every individual in the class to join the same. Every Sunday 11 a.m. in the morning organized ki jati hai. Jisme 60 questions hote hain. You need to answer them in 60 minutes. They will eligible to get the scholarships provided by An Academy. Achhi opportunity hai. Hindi English test hote hain. Prelims ki practice bhi hoti hai. Will be organized from 28th of July. NCRT batch 6 in the class ki sari NCRT se deal karne wala hai. Ek baar price detail dekh lete hain. Then we will be ending the session. Talking about this plus subscription for 36 month, it is 90,000. 24 monthly 72,000 है, 12 monthly 49,500. अगर you are taking the iconic one जिसमें expert का guidance, specialized material, batches and all these are provided to you under this 36 month 153,750, 24 month 115,750 रहेगा, 12 month 74,500. तन्वी पी लाइफ अगर आप लोग use करेंगे, you will be getting 10% discount. Monthly payment options available. Okay, on gaming, how much time is required to prepare for UPSC? देखिए, talking about the preparation as well as time, there is no fixed time to prepare for the same. यहाँ पर कोई fixed time नहीं है. हालांकि you can conclude a time for 8 to 12 months. 8 to 12 months का आप समय ले सकते हैं. जैसे इस बार आप 2021 की prelims के तो form बिल्कुल भरा चुके हैं. अब आपको 2022 की prelims लेनी है, जो लगभग मई या जून में होती है. राइट, तीन आपके एग्जाम्स होंगे, प्रीलिम्स मेंस और उसके बाद इंटरव्यू. यू कैन स्टार्ट प्रिपरेशन फॉर प्रीलिम्स दैट विल बी गोइंग टू हेल्ड ऑन 2022 राइट नाउ इन दिस मंथ ऑफ जुलाई. दिस विल बी द परफेक्ट मंथ टू स्टार्ट योर प्रिपरेशन. ओके, सो होप दिस क्वेरी इज क्लियर बाय यू. इन केस कोई और भी डाउट आता है, जस्ट लेटिंग द सेशन फॉर टुडे. ओके, इज देयर एनी डाउट्स स्टिल रिमेनिंग इन योर माइंड्स? Okay, so as no more doubts are coming from your side, I just like to...